हर्ब सेवर। दोस्तों, जब भी हम मार्केट से सब्जी या फिर फल लाते हैं तो बड़ी बड़ी सब्जियां तो लंबे समय तक चल जाती हैं, पर जो छोटी मोटी पत्ते वाली सब्जियां होती हैं जैसे कि धनिया, पुदीना, जिससे हम टेस्टी चटनी और डिशेस बनाते हैं, वो ज्यादा समय तक चलते नहीं और तुरंत ही सूखने लग जाते हैं। दोस्तों, ये हर्ब सेवर उन सब्जियों को ताज़ा रखता है और उन्हें लंबे समय तक खराब नहीं होने देता है। बस आपको इसमें वेजिटेबल या फिर हर्ब को रखना है और इसके पीछे दिए हुए छोटे से कंटेनर में पानी को डाल देना है, और क्या। अब लीजिए टेस्टी डिशेस के मजे।